हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका साई फैमिली डॉक्टर में। दोस्तों आज हम जिप्ला फार्मा कंपनी के अडोलसी हर्बल कफ सिरप के यूजेस, बेनिफिट्स, इंग्रेडिएंट्स, डोसेज और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानकारी लेंगे। अडोलसी हर्बल कफ सिरप को जिप्ला हेल्थ केयर ने मैन्युफैक्चर किया है। 100 ml के पैकिंग में 80 रुपयों में ये आपको सभी मेडिकल्स में आसानी से अवेलेबल हो जाती है। अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें अडुलसा, जटामांसी, तुलसी, हल्दी, पिप्पली, कंठकारी और शुंठ होते हैं। अडुलसी हर्बल कफ सिरप के यूजेस की बात करें तो इसका उपयोग एलर्जी से होने वाले कफ में, स्मोकर्स कफ में, सीजनल कफ में करते हैं। जिन लोगों को सोर थ्रोट और रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इरिटेशन होता है, उन लोगों के लिए भी अडुलसी कफ सिरप बहुत ही लाभदायक होती है। अगर हम इसके डोसेज की बात करें तो 1 से 2 चम्मच गर्म पानी के साथ आप इसे ले सकते हैं। बच्चों में इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो ये प्योरली हर्बल कफ सिरप है। इसके ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते, मगर आप अपने डॉक्टर की सलाह से ही इसका उपयोग करें। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।